दिख रहा है एसिडिक नेचर ऑफ अल्कोहल, मतलब क्या, अल्कोहल क्या करता है आपका, एसिड भी बनाता है, ठीक है। एसिड बनाएगा कैसे, ही अम्ल, अम्ल क्या बोलते हैं CH3OH, अम्ल को क्या बोलते हैं एल्कोहल। CH3OH लिया आपने, सक्रिय धातु ली, सक्रिय धातु में क्या लिया, ट्वाइस, मतलब 2 एटम लिए आपने, Na मतलब सोडियम, सोडियम के 2 एटम लिए, तो क्या होगा ये CH3, ठीक है, ये CH3 और O लिया आपने, CH3 और O, ठीक है, ये CH3 और O, ये क्या होता है, ये पार्शियली पॉजिटिव होगा, क्या होगा, पार्शियली पॉजिटिव, तो CH3O पार्शियली पॉजिटिव, ये ठीक है, CH3O ये जो पार्शियली पॉजिटिव है, ये आपका यहाँ आ गया CH3, ट्वाइस CH3 आ गया, और Na के साथ क्या जुड़ गया, O वाला नेगेटिव वाला आयन जुड़ा, ये क्या है OH वाला जो है ये नेगेटिव आयन होता है, इसको क्या बोलते हैं पार्शियली नेगेटिव, क्या बोलते हैं पार्शियली नेगेटिव। तो OH किसके साथ जुड़ा आपका Na के साथ, तो OA NH के साथ जुड़ा, ये OA NH के साथ जुड़ा, और आपका क्या बन गया ट्वाइस CH3ONA, और आपका जो वाटर था, पानी था, वो क्या हो गया, अलग हो गया। तो क्या करा आपने, अम्ल लिया, अम्ल के बाद सक्रिय धातु ली, धातु के बाद आपका क्या बना, सोडियम मिथेनोइड बना, क्या बना, सोडियम मिथेनोइड बना, ठीक है। सोडियम मिथेनोइड को क्या कहा जाता है, सोडियम मिथेनोइड को कहा जाएगा लवण, लवण मतलब क्या हो गया, ये लवण को कहा जाता है सॉल्ट, लवण मतलब सॉल्ट, ये नमक बन गया। मतलब शराब ली, शराब मान लो आप शराब ले ली, एल्कोहल ले लिया, एल्कोहल को कोई धातु से रिएक्ट कराएंगे, मतलब शराब अगर के साथ किसी धातु को रिएक्शन कराते हैं तो अपन को क्या मिलता है, लवण मतलब सॉल्ट मिल गया, सॉल्ट, ठीक है, सॉल्ट बोल सकते हैं, नमकीन बोल सकते हैं। तो ट्वाइस CH3ONA, मतलब CH3 के साथ Na मिलके क्या बन गया, ट्वाइस CH3ONA, इसको क्या बोला जाता है, सॉल्ट, नमक बन गया, प्लस हाइड्रोजन मतलब पानी बन के उड़ गया, पानी बन के उड़ गया। तो अपन ने क्या सीखा कि एसिडिक नेचर, अल्कोहल क्या बनाता है, एसिड भी बनाता है, एसिड मतलब ये क्या करेगा, सॉल्ट मतलब क्या करेगा, खाली चीजें भी बनाएगा ये। जैसे आपने ले लिया यहाँ अम्ल CH3OH ले लिया, CH3OH के साथ सोडियम का रिएक्शन कराया, तो क्या हो गया, ट्वाइस CH3 हो गया, और O के साथ क्या आ गया, ONA, ठीक है, ONA को क्या बोला जाता है, लवण, मतलब ये यहाँ तक पूरा जो बना ये लवण। तो कहने का मतलब था अपन ने अम्ल लिया, शराब ली, CH3OH शराब ली, प्लस उसका रिएक्शन धातु से सोडियम से कराया, सोडियम से कराने के बाद CH3 किसके साथ जुड़ गया, ONA के साथ जुड़ गया, तो क्या बना दिया उसने, लवण, सॉल्ट बना दिया, और H2 पानी बन के उड़ गया। ये एल्कोहल क्या होता है, अम्लीय होता है, अम्लीय मतलब क्या होगा, ये एसिडिक, जैसे आपने नमकीन वगैरह चीजें देखी होंगी, ये उसमें क्या होता है, नमक होता है, तो नमक बन के तैयार हो गया। तो ये शराब की ये विशेषता होती है कि वो क्या करता है, एसिडिक मतलब नमकीन चीज भी बनाता है, क्या करता है, नमकीन चीज भी क्या करता है, वो बनाता है, शराब से नमकीन चीज भी बनती है। तो ये एल्कोहल की क्या ये प्रॉपर्टी है कि वो नमकीन चीज भी बनाता है। जैसे आपने नम्ल लिया, CH3OH लिया, फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड लिया, अब क्या ले लिया आपने, क्षार लिया, ठीक है, क्षार को क्या बोलते हैं, अल्केन, क्या बोलते हैं, अल्केन, क्षार को क्या बोलता जाता है, अल्केलाइन। आपने CH3OH लिया अम्ल, उसके साथ क्या लिया, क्षार लिया, क्षार मतलब NaOH, अल्केलाइन लिया, तो भी क्या बन रहा है, CH3ONA बन रहा है, मतलब अब भी क्या बन रहा है, सॉल्ट मतलब खारा, ठीक है, थोड़ा सा खारा होता है, एसिडिक होता है, नमकीन होता है, ये वाला नेचर इसका बन रहा है। और क्या बन रहा है, अब वाटर निकल गया, मतलब कहने का तात्पर्य यही था, पहले आपने CH3OH लिया और पहले 2Na लिया था, सोडियम के 2 आयन लिए थे, तो CH3 और O और Na मिलके क्या बन गया, सोडियम मिथेनोइड, ट्वाइस CH3ONA को क्या बोला जाता है, सोडियम मिथेनोइड। और सोडियम मिथेनोइड कैसा होता है, उसका नेचर सॉल्ट, नमकीन होता है। और अम्ल मतलब शराब ले लो आप, और इसके साथ सोडियम लिया, तो क्या बना आपका, सॉल्ट मतलब नमक बन गया। तो एल्कोहल से नमक भी बनता है, कहने का तात्पर्य एल्कोहल से नमक भी बनता है और पानी बन के उड़ गया। यहाँ पे भी आपने अम्ल लिया, CH3OH लिया, लेकिन यहाँ पे आपने ट्वाइस Na नहीं लिया, यहाँ पे क्या लिया आपने, NaOH लिया। तो CH3 और O के साथ क्या आ गया, Na, क्योंकि ये क्या था, पार्शियली पॉजिटिव था, डेल प्लस मतलब पार्शियली पॉजिटिव था, तो Na मिलके CH3ONA बन गया, और इसका H और इसका OH, H और OH मिलके क्या बन गया, वाटर, पानी बन गया, ठीक है। तो ये भी क्या बन गया आपका, सोडियम मिथेनोइड। इस प्रकार कह सकते हैं कि एसिड भी बनाता है, एल्कोहल क्या करता है, एसिड भी बनाता है।